सलामुअलैकुम दोस्तों कैसे हो आप सब। उम्मीद करता हूँ आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक खैरियत से होंगे। अच्छा ही दोस्तों, आपको बताता चलूँ जी, फ्राइडे का दिन है और ऊपर आ गए हैं परिंदे खोल लिए हैं माशाल्लाह। ये देखें, और दाना रोटियाँ वगैरह मैं ले आया हूँ, बोरे किए हुए हैं, वो इनको डालने हैं। तो ये जोड़ा ऊपर बंद किया है, जोड़ा लगे उसके लिए। तो इसको जोन सा है ना जी निकाल लेते हैं अब। और ये बच्चे माशाल्लाह बंद किए हुए थे, ये माशाल्लाह जी देखें क्या खूबसूरत बच्चे हैं यार। तो इनको खोल लें। ये देखें जी माशाल्लाह, माय फेवरेट चिक्स माशाल्लाह जी। तो अभी जो सा ना इनको दाना वगैरह डालते हैं, वो भी जोड़ा ऊपर से आ जाए। ये देखें ज़रा माशाल्लाह जी, कितना माय फेवरेट चिक्स ये वाला है जी माशाल्लाह, कमाल चीज़ है यार। ये देखने माशाल्लाह मोड़ भी खोले हुए हैं, और मोड़ों को जो सा ना अभी बाहर छोड़ते हैं क्योंकि अंदर ये पिजन को तंग कर रहे हैं। दाना भी आ गया, इनको डालते हैं। और आपको जो है ना दो खुशखबरियाँ देनी है मैंने। हमारे जो से ना दो चिक्स आ गए हैं हमारे सेटअप के ऊपर, वो भी आपको दिखाते हैं। ये देखें ज़रा, ये देखें जी माशाल्लाह माशाल्लाह जी, कितना खूबसूरत है यार माशाल्लाह। माशाल्लाह ज़रूर बोलिएगा, नज़र नहीं लगती तो कितना यार जी। ये देखें फिर ऊपर बैठ गई है उसकी माँ की मार्जिन है। और इसको भी खोल देते हैं। ये डरता बहुत है, मादी है। उधर भी दो अंडे आए हुए हैं, और एक चिक्स जो सा ना जी इधर आया हुआ है, इधर आया हुआ है, वो भी आपको भी दिखाते हैं। ये देखें जी, एक ये है माशाल्लाह। इस टाइम जो सा ना हमारे सेटअप के ऊपर 3 चिक्स आ गए हुए हैं, और ये मैंने रोटी के बोरे डाले हैं, वो खा रहे हैं। देखें जी माशाल्लाह। मैं सोच रहा हूँ पहले जो सा ना इनको मोड़ों को बाहर निकाल लें, फिर मिलते हैं आपसे। ये देखें तो ना हमने ऊपर जाना है, ऊपर जाके हमने ऊपर वाले परिंदों को सबको दाने डालना है, दाना भी डालना है और बोरे भी डालते हैं। ये देखें ऊपर चलते हैं, तो ऊपर जाके देखते हैं ऊपर की चीज़। अच्छा ही दोस्तों, ऊपर जो है ना मैं दाना वगैरह डाल आया हूँ। तो मोर जो से ये घूम रहे हैं, तो ये पानी मैंने भर लिया। अभी जो है ना थोड़ी देर तक ऊपर डालते हैं, क्योंकि पानी मैंने नीचे गर्म होना रखा है, क्योंकि अभी सर्दी आ गई है। तो हम जो है ना ठंडा पानी नहीं दे सकते उनको, परिंदों को, फिर तबीयत ख़राब होती है। और मैं सोच रहा हूँ जो से हमारे पास 4 सील बच्चे निकले हुए हैं ना, वो हम गिफ्ट कर दें। तो देखते हैं, मैं सोच ही रहा हूँ। और अजान भाई ने हमें जो है ना किंग कबूतरों के जोड़े दिए थे चिक्स, और अजान साहब आ गए हैं। वालेकुम सलाम भाई, कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। भाई क्या करने आए हैं? भाई मैं चिप्स लेने आया हूँ कबूतरों के। किधर से? आपसे। क्यों, हमने तो देने ही नहीं है। आपने मुझे अभी 4 से कहा है। तो मैंने जो था ना सोचा है यार, हमारे पास जो उनसे 4 चिक्स निकले हुए हैं ना, वो हम अजान भाई को दे देते हैं। ये देखें किधर गए हैं चिक्स, एक ये 2 3 और चौथा किधर गया जी? ये रहा है, एक ये, एक वो है 2 और एक ये 3। चौथा किधर है जी? ये रहा जी। चलो जनाब आप भी बाहर। माशाल्लाह ये देखें क्या खूबसूरत चीज़ें हैं यार, जो उनसे हम अजान भाई को गिफ्ट देने लगे हैं।
इनका रिजल्ट अब देखने के लिए देने लगे हैं अजान भाई को। मेरे भी असल में बच्चे तैयार हुए हैं। मैंने कहना था इकट्ठे छोड़ेंगे दोनों को बांध के। तो अभी जो है ना ये पहले इधर ही रहे हैं इसी केज में, ऐसे ही घूमते रहे हैं। तो आज जो है ना हमने अजान भाई को ये जोड़े चिक्स जो से है ना, ये हमने सेल करने हैं भाई हमने आपको। ये भाई 10,000 पर पीस देंगे आपको। ठीक है भाई, परचेज कर लेंगे। ये देखें भाई अभी अभी तोड़ा आया है दाने का। कोई नहीं भाई, आप मेरे से 2 ले लेना। क्या चीज़? थोड़े मंगवाओ भाई। अभी तो इनको को उड़ा के देख ले। चलें जी, अजान भाई को भी ये देते हैं चिक्स। ये देख रहे हैं, रखो उधर, इधर ले आ। एडा होशियार तू। ये देख रहे हैं इसके काम, हमारे पिजन उठा के लेके जाने लगा है। किससे पूछा है भैया आपने? दोस्तों मैंने जो उनसे ना अपने पिजन वगैरह को दाना वगैरह डाल दिया है, तो और डाल देते हैं, भूखे ना रहे यार, अंदर डालते हैं क्योंकि रात को खाते रहे। ये देख लें, अभी जो उनसे ना चलते हैं अजान भाई के साथ। अजान भाई को जो उनसे पिजन देने हैं हमने गिफ्ट, वो देते हैं। तो पिजन दे के जो उनसे ना अजान भाई को, अजान भाई फारिग हैं आप? अजान भाई फारिग हैं, तो मार्केट चलते हैं, मार्केट से होके आते हैं। उसके बाद नीचे से अली भाई को भी पकड़ते हैं। हमारी जो सी ये फिंच है ना, ये देखें, इन फिंच की जो सी है ना नेक्स्टिंग बॉक्स जो से है ना नेक्स्टिंग लेके आते हैं, इनके बॉक्स के अंदर रखेंगे, ये खुद ही लेके जाएंगी। तो चलते हैं। हाँ जी अजान भाई रेडी हैं? हाँ जी रेडी। चलें जी चलते हैं, पहले अजान भाई के घर चिक्स रखते हैं और अजान भाई के बाबा को दिखाते हैं कैसे है, क्या चीज़ है। क्योंकि आपको तो पता है हमने जो उनसे ना उड़ाने के लिए रखने नहीं है, तो ये जो उनसे ना अजान भाई को गिफ्ट करते हैं। ये देखें इसके पकड़ने का तरीका। अच्छा दोस्तों, अजान भाई की छत पे चलते हैं, उधर जाके छोड़ते हैं और चच फैसल को दिखाते हैं कैसे हैं, क्या चीज़ है। क्योंकि हमने जो है ना शौक करने के लिए नहीं रखे हुए, जस्ट हमने वीडियो व्लॉगिंग करने के लिए रखे हुए हैं। साथ शौक भी है लेकिन उड़ाने का नहीं है। लेकिन चलते हैं अजान भाई की छत पे, आपको उधर विजिट भी करवाते हैं। तो चलें जी, चलो जी। अच्छा जी दोस्तों, चच फैसल की छत पे आ गए हैं, तो इनको दिखाए हैं। हाँ जी चाचू जी कैसे हैं? हाँ अच्छे हैं, प्यारे हैं। आप देखो अभी उड़ेंगे तो इनका रिजल्ट का पता लगेगा मुझे, कैसे वो प्रवास करते हैं। ये माशाल्लाह 4 बच्चे हम लेके आए हैं, तो अजान भाई को तो बड़े पसंद थे। अब देखो इनका जब रिज़ल्ट आएगा ना फिर चाचू से पूछेंगे। तो अभी वो कह रहे हैं छोटे हैं, इनको जो है ना नीचे छोड़ते हैं। एक वो ऊपर बड़ा केज बनाया हुआ है चाचू ने, और ये भी आ रहा है। तो आपको जो है ना अंदर वाला केज दिखाते हैं पहले। ये देखें जी माशाल्लाह, ये चच फैसल ने शौक रखा हुआ है जी। माशाल्लाह काफ़ी अच्छे अच्छे जोड़े रखे हुए हैं और चिक्स भी निकले हुए हैं माशाल्लाह। ये देखें, तो इनको जो है ना छोड़ते हैं इस केज में अभी। ये देखें जी माशाल्लाह। अजान भाई छोड़ो इधर। ये ना हमारे चौधरी साहब हैं एक छोटे से, तो जिनका नाम उस्मान है। वो जो उनसे ना इस लॉक की कीज ले गए हुए हैं, वो उसका वेट कर रहे हैं। वो आता है ना फिर देखते हैं। ये देखें माशाल्लाह। साहब कैसा लगा है जी आपको? अच्छा लगा? हाँ जी पक्की बात है। हाँ जी। वो देखें मेरे भी चिक्स निकले हुए हैं। वो देखें जी 2 वो निकले हुए हैं, एक ये बैठा हुआ है, 3 तो वो सामने बैठे वो देखें, एक वो है और एक वो है, 3 4 5। अभी 2 से निकाले हुए हैं। एक वो भी है वाइट वाला। हाँ जी, 6 उन्होंने अभी निकाले हुए हैं। माशाल्लाह काफ़ी जो है ना अजान भाई के सेटअप के ऊपर रौनक लगी हुई है। तो अच्छे दोस्तों, मैं जो है ना एक काम चला गया हुआ था, तो उधर जो है ना काफ़ी ज़्यादा टाइम लग गया मुझे। तो पीछे मुझे ये भी फिक्र थी, मैंने अपने परिंदे खुले हुए हैं, उनको सबको बंद करना है। तो दाना खैर दाना वगैरह तो मैंने डाल दिया था उनको। तो मुझे मोड़ों की ज़्यादा टेंशन थी। माशाल्लाह वो बाहर थे। ये देखें, एक ये है और एक जो है ना उस साइड के ऊपर
साइड के ना दीवार के ऊपर उस साइड पे चला गया है। तो उसको लाते हैं इधर नीचे और अपने सब परिंदों को बंद करते हैं। पहले ऊपर चलते हैं, उनको देखते हैं। और रैबिट्स के लिए जो उनसी है ना, ये गाजर और मूली काटी है घर वालों ने। वो कह रहे हैं जी रैबिट्स को ऊपर खिला के आओ। मैं कहा ठीक है जी। तो चलते हैं ऊपर, जाके इनको डालते हैं। देखें ज़रा, ये देखें इसके काम। चलो ए ये देखने अड़ी कर रहा है इधर आके। तो हमने जो सा ना इसको उधर से निकालना है। कोई स्टिक पकड़ लेते हैं, स्टिक तो जाएगी नहीं। ये देख रहे हैं, एक ये पड़ी हुई है, ये पता नहीं आएगी कि नहीं हमारे पास। वो देखें, वो चला गया जी, वो उड़ के चला गया जी। तो इनको जो है ना बंद करते हैं। खुद ही ऐसी घूमती रहेंगी आज, जो है ना आज घूमती रहेंगी, क्योंकि साइडों के ऊपर जो है ना सारे पर्दे कर दिए हुए हैं। ये कॉल आ रही है अदनान भाई की। हमने सही जलील होना है इनको, इनके हाथों। ये देख रहे हैं, पहले अंदर वाला डॉल लॉक कर ले। चलो जी, अब वो बाहर वाला खोलते हैं। दोस्तों मोर तो मैंने पकड़ लिया। ये देखें कितना बुरा हाल हो गया पसीने के साथ। तो बहुत मुश्किल से मैंने पकड़ा है इसको। वो ये देखें ज़रा, एक ये है और एक वो आगे चला गया जी। बहुत ज़्यादा तंग किया इन्होंने। चलो ये देख रहे हैं, बहुत ज़्यादा तंग किया है। और आज अली साहब भी जोन से है ना वेल ड्रेस हुए हैं। हाँ जी सर, किधर जाना है आपने? डेट पे कौन सी? तो नीचे से आवाज़ें पड़ रही हैं। अपने इस ब्लॉग को इधर ही एंड करते हैं। उम्मीद करते हैं आज का ब्लॉग आपको पसंद आया होगा। अखीर कर दिया यार इन्होंने, इस साइड को आ ही नहीं था रहा। इधर जोन सा ना फंस गया हुआ था, जानबूझ के आ ही नहीं था रहा। तो फिर मैंने इधर से जाके मैंने उधर पकड़ा उसको, तो मैं लेके आया हूँ। और ये देखें वो फिर बाहर जाने की तैयारी में है, लेकिन अली भाई ने दरवाज़ा बंद कर दिया। उम्मीद करते हैं आज का ब्लॉग आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इसको लाइक करें, कमेंट करें, अपने दोस्तों के साथ लाजमी शेयर कीजिएगा। इंशाल्लाह सुबह मिलते हैं एक नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।